सच्चिदानन्दरूपाय पूर्वजाय नमो नमः। ज्योतिर्मय स्वरूपाय सर्वहिताय नमो नमः। पंचभूतानि शरीराणि प्रकृतिः सूयते सर्वशः। नमोस्तु योगेश्वर कृष्णः सर्वकारण कारणम्। प्रातः काल में इस तरह से अगर प्राणायाम नहा धो करके करें तो ज़्यादा बेहतर है। नहा धो के प्राणायाम करने से शरीर शुद्ध मन शुद्ध हो जाता है। सारे रंध्र जो है रोम रोम खुलते हैं और अपने पूर्वजों का अपने इष्ट देवताओं का ध्यान करने के बाद प्राणायाम की क्रिया आसन की क्रिया करें। आज मैं ये खर्राटे और इस पर थायराइड जो प्रॉब्लम थायराइड की होती है गले में, थायराइड और खर्राटे लेना दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इसका खर्राटे मारने का, खर्राटे लेने से सबसे पहले है इसको दूर करने का तरीका है अपने वजन को कम करें। शरीर आपकी भारी होगी, शरीर का संतुलन आपका ठीक नहीं होगा तो खर्राटे आपको आते रहेंगे। और आपकी जितना शरीर इम्बैलेंस रहेगा, जितना शरीर का संतुलन ठीक नहीं रहेगा, आपकी सोते समय आपकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी ठीक नहीं रहती, तो उससे खर्राटे आना स्वाभाविक है। उसके लिए है उज्जाई प्राणायाम। वजन कम करने के साथ खान पान के व्यायाम के साथ आपका वजन भी कम करते रहिए। उज्जाई प्राणायाम और सिंह गर्जना, सिंहासन जिसको बोलते हैं, वो करते रहिए। तो आपका जो है ये थायराइड भी कंट्रोल में रहेगा। आपका ये खर्राटे लेने की आदत भी धीरे धीरे कम हो जाएगी। खर्राटे लेते रहते हैं हम लोग एक दूसरे की नींद को, एक दूसरे की नींद में व्यवधान डालते रहते हैं, दूसरे को नींद नहीं आती, अपने तो सो जाते हैं खर्राटे लेते हुए। तो देखिए उज्जाई प्राणायाम, गले को टाइट करके पोस्चर सीधा रखिए। किसी भी आसन में बैठ लीजिए। पद्मासन में बैठा हूँ, सिद्धासन, पद्मासन या सुखासन, किसी भी आसन में बैठ लीजिए। शरीर को सीधा रखिए, गले को टाइट करके सांस लेना। तो फिर दाहिनी नासिका को दबा कर बंद करके बाईं नासिका से सांस छोड़ना। प्रत्येक बार जितनी बार करेंगे उज्जाई प्राणायाम उतनी बार दाहिनी नासिका को बंद करके बाईं नासिका से सांस छोड़ना होता है। ये सावधानी रखने की ज़रूरत है। देखिए ऐसे शुरू में आपको इससे खांसी आएगी। इसके बाद जालंधर बंद, जिसको स्पॉन्डिलोसिस नहीं है जालंधर बंद लगाएं। जालंधर बंद में इस तरह ठुड्डी जो है सीने को टच करेगी। दाहिनी नासिका को बंद करके बाईं नासिका से सांस छोड़ना। जिसको सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस की प्रॉब्लम है गर्दन में, वो लोग जालंधर बंद न लगा के सीधा रखेंगे गर्दन को और दाहिनी नासिका से बंद करके बाईं नासिका से सांस छोड़ेंगे। इसको 1 बार 2 बार 3 बार 4 बार 5 बार 10 बार 15 बार भी कर सकते हैं, जिससे जिसको प्रॉब्लम हो। नहीं तो 3-5 बार करने से भी इसमें खर्राटे मारने की समस्याएं कम होने लगती हैं। इसको ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए एक बार और
दाहिनी नासिका को बंद किया, बाईं नासिका से सांस छोड़ा। जिसको स्पॉन्डिलोसिस है वो सीधा रखें ऐसे। ये आपका उज्जाई प्राणायाम रहा है। देखिए कराटे के लिए दूसरा जो है सिंहासन, खड़े होकर भी कर सकते हैं, सिंहासन में भी कर सकते हैं, बैठ के। अब देखिए सिंह मुद्रा, सिंह गर्जना, सिंहासन, ऐसे वज्रासन में बैठिए, ऐसे हाथ लगाइए, जीभ निकाल करके इस तरह सिंह गर्जना का अभ्यास करिए तो आपकी थायराइड की प्रॉब्लम भी और ये कराटे लेने की समस्या दूर होने लगेगी, धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। आज के कराटे लेने थायराइड की समस्या पर इतने बात किया, आगे और विषय में बात करेंगे। आज के सत्र में इतना ही।